अरे क्या कर रहे हो? अब चलो। हो गया काम? Come on, follow me. जॉन, तुम्हारी अर्थक्वेक क्रिएटिंग मशीन इज रेडी। जॉन बनेगा डॉन, जॉन बनेगा डॉन। अब विक्टोरिया मेमोरियल के नीचे बैठ के इतने अर्थक्वेक क्रिएट करूंगा कि लोग डर के मारे यहाँ आना बंद कर देंगे और फिर मैं मेमोरियल के अंदर जाके करोड़ों की कीमती चीजें चोरी करके भाग जाऊंगा। जॉन, प्लान तो तुमने अच्छा बनाया है, ऑल द बेस्ट। और फिर जब मैं कहूँ तो तुम्हें वो वाला रेड बटन दबाना है। आइए आइए, हम और हिट करके देखिए पे ताकत कितनी है। चलो देखते हैं। चला उड़ी बाबा, इसको मत बोलो, ये मोटू है। ये एक हैमर मारेगा तो तुम्हारी पूरी मशीन तो टूटेगी, बल्कि यहाँ अर्थक्वेक भी आ जाएगा। आज तक तो ऐसा कभी नहीं हुआ है। हम चैलेंज करता है। आओ आओ, देखते हैं तुम्हें पावर कितना है। चलो, जब तुम इतना ही फोर्स कर रहे हो तो ट्राई कर लेते हैं। जॉन, क्या तुम रेडी हो? हाँ हाँ, मैं तो कब से रेडी हूँ। तो चलो, रेड बटन दबा दो। हाँ, ये मोटू, हिट करो। तुम्हारे अंदर तो इतनी पावर है कि तुमने तो अर्थक्वेक हिला दिया। सब लोग यहाँ से भागो। क्या हो रहा है? मेरा प्लान सक्सेसफुल हो गया रे। अरे माँ, ये भूकंप कैसे आ गया? इसने हैमर मारकर भूकंप ला दिया। हमारा मशीन भी तोड़ दिया। हमारा मशीन का पैसा दो, हम छोड़ेगा नहीं। हमारा भी है, वापस करो। अरे लेकिन मैंने ये सब नहीं किया है। मेरे अंदर इतनी पावर नहीं है। आपसे झूठ बोल रहे हो? हम मारो से। अरे मुझे तुम्हारा नहीं किया है। पतलू बड़े भैया, आप लोग को इन्हें समझाओ। अरे रुकिए रुकिए, ये इतना पावरफुल आदमी है और आप लोग इसे पीट रहे हैं। कैमरामैन प्लीज कम हियर। देखिए इस चमत्कारी इंसान को। इस चमत्कारी इंसान ने हैमर मारा और भूकंप आ गया। मेरी वजह से आया है। ये वाकई में बहुत ताकतवर इंसान है। अरे ताकत पर छोड़ो, हमारा नुकसान हुआ है उसका पैसा दे दो। चलो पुलिस के पास। ये चीटिंग है। ये कैसा जमाना आया है? मेहनत की मैंने और क्रेडिट मोटू ने खाया है। वाह बॉस वाह, क्या कविता कही है। कविता को छोड़ो, फिर से अर्थक्वेक बनाने की तैयारी करो। हमारा भी नुकसान किया है। हमारा भी नुकसान हो गया हो। हमारा पैसा दे दो। आप लोग यहाँ। इंस्पेक्टर साहब, अच्छा हुआ आप यहाँ आ गए। हमारी 21 साल के तजुर्बे में हमने कभी ऐसे नहीं देखा है कि कोई हिट द हैमर वाले गेम में हैमर मारता है तो भूकंप आ जाता है। उड़ी बाबा, इसने तो बिना समोसे खाए ही हैमर मारा था। अगर समोसे खा लिए तो पता नहीं क्या तहलका हो जाएगा। अच्छा, तो मोटू को समोसा खिला, फिर देखते हैं और क्या क्या कर सकता है। अरे घसीटारा, क्यों फंसा रहे हो? मोटू डरो नहीं, हम तुम्हारे साथ हैं। दिखा तो अपनी पावर। ये लो समोसे। समोसे। जॉन, मैंने मशीन की पावर बढ़ा दी है। इस बार भूकंप पहले से भी ज्यादा तेज आएगा।
अभी दिखाता हूँ। अरे बाबा, अब क्या होगा? मोटू धीरे से मारना, जोर से मत मारना। अगर फिर से भूकंप जैसा झटका आएगा ना, तो हम पूरी तरीके से यहाँ फंस जाएंगे। हाँ ठीक है, इसकी मशीन तो टूट गई है, जमीन पे मार देता हूँ। कोई कहाँ गया? ये क्या हो रहा है? वाह वाह वाह, लोग भाग रहे हैं, मजा आ रहा है। आपने हल्के से सिर्फ जमीन पर हैमर मारी और पूरी जमीन हिलने लगी। कोई सोच भी नहीं सकता कि समोसे खाने के बाद इतनी पावर आती है। आपको तो मोस्ट पावरफुल इंसान का अवार्ड मिलना चाहिए। आपको हम शो पर जरूर बुलाएंगे। अरे पर मुझे क्यों पीट रहे हो? क्योंकि मैं अपना सर नहीं पीटना चाहता। अब मेरे दुख दूर करने का एक ही इलाज है। नंबर 1, नंबर 2, पीट डालो, पीट डालो। ओके बॉस। अरे मुझे क्यों मार रहे हो? बॉस, आपने कहा अपने दुख का इलाज है पीट डालो, तो हमने पीट दिया। अरे बिना नमक की सब्जी, बिना तेल के अचार, अपने अकल का कर इस्तेमाल। अरे कुछ गुंडे भेज के उनको पीट पीट के यहाँ से भगा दो। अब तुम नहीं बचेगा। चलो निकलो यहाँ से। खुद को बहुत ताकतवर समझते हो। चलो भागो भागो, नहीं तो तुमको धो डालेगा। अच्छा, जरा धो के दिखाओ तो। आ जाओ। ये होता है धोना। ये देखिए क्या पावर है, सभी को आसमान में उड़ा दिया। अरे वो लोग कहाँ चले गए? हाँ हाँ, वो आते ही होंगे। अरे बाबा, थैंक यू। हमने सूरज को इतने करीब से पहले कभी नहीं देखा था। अरे हमने भी दिन में चांद और तारे कभी नहीं देखे, आज पहली बार देख रहे बाबा। देखिए देखिए मोटू जी का चमत्कार। मोटू जी ने दिन में चांद और तारे दिखा दिए। अरे मैं क्या करूं क्या करूं? नहीं, मैं उसे क्रेडिट लेने नहीं दूंगा। हटो हटो बीच में से, हटो। खींच के रहोगे। अरे बाबा, ये सब क्या हो? अरे ये क्या कर रहा है? ये यहाँ क्या लेके आ रहा है? अरे ये क्या कर रहे हो? ये क्या चीज लेकर आ रहे हो? मेरा नाम है जॉन, जॉन द डॉन। ये अर्थक्वेक, ये भूकंप मैं लाया हूँ, इस मशीन से लाया हूँ और क्रेडिट मोटू को मिल रही है। ये बहुत नाइंसाफी है। इंस्पेक्टर साहब, मोटू तो सच बोल रहे हैं। मोटू अर्थक्वेक नहीं लाया, अर्थक्वेक मैं लाया। मैंने सोचा कि यहाँ के लोगों को डरा के भगा के यहाँ चोरी कर सकूं। अच्छा, तो इसके वजह से हमारे सांप टूटे हैं? पकड़ो इसे! वाह रे वाह, क्या बात है।
बड़े भैया आज तो बड़ा मजा आया। आओ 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 आओ। ये लो बलून गन। अगर तुम रेड वाला बटन दबाओगे तो बलून पत्थर में बदल जाएंगी, और अगर ये ग्रीन वाला बटन दबाओगे तो पत्थर वाला बलून खुल के बलून में बदल जाएंगी। ये लो बन गई तुम्हारी बलून गन। मैंने हवा महल के साफ सफाई के लिए कॉन्ट्रैक्ट लिया है। मुझे साफ सफाई करने के लिए वर्कर नहीं मिल रहे हैं। आपको कहा था बड़ा वैक्यूम क्लीनर बना दो, और आप दे रहे हो होली खेलने के लिए बलून गन। जितना बड़ा वैक्यूम क्लीनर तुम्हें हवा महल की सफाई के लिए चाहिए, उतना बड़ा बनाने में टाइम लगेगा। तब तक इसका कुछ यूज कर सकते हो तो कर लो। मेरे शैतानी दिमाग के किचन में एक तूफानी आइडिया खिचड़ी पका रहा है। वर्कर्स को लाने का आइडिया मेरे दिमाग में कहीं न कहीं से आ रहा है। वाह बॉस वाह, क्या कविता कही है। कविता को छोड़ो और देखो मैं वर्कर्स कैसे इकट्ठा करता हूँ। चलो चल के कुछ खाते हैं। ये मोटू पतलू लोग यहाँ पे आ गए। अब तो हमें भेष बदल कर घूमना होगा। आइए गोल्डन ऑफर। क्या है गोल्डन ऑफर? आपके हाथ में जो होली वाला कलर भरा पानी का बलून है, मैं इस बलून गन से उसे फायर करूंगा। जो इसकी चोट सहलेगा और चिल्लाएगा नहीं, उसे फ्री का लंच एंड डिनर, और जो चिल्ला दिया उसे मेरे लिए शाम तक हवा महल में काम करना पड़ेगा। मंजूर है। अरे पानी का गुब्बारा लगने से कौन चिल्लाएगा? हाँ ठीक है, तो ये लो। लंच डिनर फ्री। लाओ हमारा कूपन। आप लोग तो बहुत बहादुर हो। आप में से कोई भी नहीं चिल्लाया। अच्छा जाइए। आप लोग सामने होटल में लंच कीजिए। अब नेक्स्ट कौन आना चाहेगा? ये लंच डिनर फ्री। लंच डिनर फ्री। अरे वाह, चलो हम लोग भी चलकर ट्राई करते हैं। चलो चलते हैं। हमें मार कर दिखाओ। हम लोग बिल्कुल भी नहीं चिल्लाएंगे। आज तो इनसे इतना काम करवाऊंगा कि जिंदगी भर याद रखेंगे। अच्छा हुआ यहाँ मिल गए। आज तो मैं सारी कसर पूरी कर लूंगा। ये तो तुमने हमें पत्थर से मारा। अरे ये तो पत्थर नहीं है। तुम चिल्लाए। डर की वजह से ये होता है, इसीलिए चिल्लाए। चलो सब चलो। अरे नहीं, इनको यहाँ बाहर की दीवार का पेंटिंग का काम करने लगा दो। बॉस आप कुछ लोगों को खाने की कूपन क्यों दे रहे हैं? कुछ लोगों को खाना इसलिए खिला रहा हूँ लोगों को शक न हो। जाइए, काम बंद हो गया, टाइम हो गया, कल फिर आइएगा। तुम लोग जब तक पेंटिंग का काम खत्म नहीं हो जाता नीचे नहीं उतरोगे। पेंटिंग खत्म करके ही नीचे उतरना। अरे पतलू, खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं जलती। जल्दी से कुछ सोचो ना। सभी चले गए, बस हम ही रह गए यहाँ पर। आइडिया। मोटू, समोसे खाओ और शुरू हो जाओ। हो जाओ शुरू।
पेंटिंग पूरी हो गई। ठीक है, कल फिर से आना। मैंने पूरे हवा महल की साफ सफाई का भी काम लिया है। उड़ी बाबा, आज हमारे क्या दिमाग खराब है कि हम काम करने के लिए कल यहाँ फिर से आएंगे। कल का कल देखेंगे। चलो चलकर कुछ खाते हैं। उड़ी बाबा, लेकिन जिसकी वजह से हमारा ये कमर का हाल हुआ है, पहले उसे तो सबक सिखा दे। तुम्हारी वजह से हम सब लाइन में बलून खाने के लिए खड़े हो गए थे। मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रही है। एक काम करते हैं, हम चुपचाप वैन के अंदर जाकर पता करते हैं कि ये माजरा क्या है। कुछ तो क्लू जरूर मिलेगी। वो देखो, वो लोग उसी बस के सामने खड़े थे। चलो। चलो सब जगह अच्छे से ढूंढो। देखो, ये क्या? ये देखो, इसमें कुछ बलून्स भी है और पत्थर भी है। ये मिक्स है। चक्कर क्या है? बताता हूँ चक्कर क्या है। ये कौन है? जॉन बनेगा डॉन, जॉन बनेगा डॉन। फंस गए ना तुम लोग। अब तुम्हें बचाएगा कौन? अरे जॉन, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वो क्या है ना, मैंने यहाँ हवा महल की साफ सफाई का कॉन्ट्रैक्ट ले लिया है, इसलिए मुझे लेबर्स की जरूरत थी, तो मैंने ये ट्रिक अपना लिया है। अब तुम लोग देखो ये गन क्या करती है। कल फिर से आना पता करने के लिए। उड़ी बाबा, हड्डी पसली एक कर दी रे। वो बलून में कुछ तो गड़बड़ी करता है। अब तो उसको सबक सिखाना जरूरी हो गया है, जिसकी वजह से हमारा ये हाल हुआ है। हाँ, उसे सबक तो सिखाना ही पड़ेगा, उसे छोड़ना नहीं है। हाँ भैया, नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे। तुमने वैन में जाने का आइडिया दिया था, तुमने ना हम जाते ना हमारा ये हाल होता रे। मैं मत लड़ू, सब पता चल गया है। पतलू ने मुझे वहाँ अंदर ही छुपने को कह दिया था, ताकि मैं सब पता कर सकूं। अब कल हम भी भेष बदल कर जाएंगे और फिर जॉन की पोल खोलेंगे यारी। अरे क्या चार चार लोगों को मारते हो? मारना ही है तो पूरी भीड़ को मारो ना। अच्छा ठीक है, कई सारे एक साथ आ जाओ। तुम लोग भी आ जाओ। हाँ तो फायर करो। फायर करो, फायर करो, फायर करो। अरे कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। चलो सबके खाने के कूपन दे दो। अरे नहीं, ये कैसे हो गया? मेरे यार जॉन, रात को मैं तुम्हारी वैन में ही छुपा हुआ था और मैंने तुम्हारी गन की मैकेनिज्म को रिवर्स कर दिया था। अब गन बलून को पत्थर नहीं बनाएगी, बलून बलून ही रहेगा यारी। फंस गया रे बाबा। भाइयों और बहनों, मैं बताता हूँ ये आप लोगों के साथ क्या कर रहा था। हाँ रुक जाओ, जॉन को उसके ही गन से समझाती है। क्यों जॉन?
बस करो और मार नहीं खा पाओगे। तुमको तो मैं अपनी फुर्ती नजर वापस चला जाओगे। कविता को छोड़ो और भागते रहो। अरे घूरना बंद करो, पहले सब्सक्राइब करो।